वेंटिलेटर पे कितने मोड्स होते हैं इसके बारे में बताऊंगा। वेंटिलेटर इमरजेंसी में जब मरीज आता है और सांस नहीं ले पाता है, उसका ऑक्सीजन मेंटेन नहीं हो पाता है, तो बहुत ही इमरजेंसी सिचुएशन में दो प्रकार के वेंटिलेटर सिस्टम होते हैं। पहला NAV, जिसको नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर कहते हैं, जो मास्क की तरीके से ऊपर लग जाता है, हम सबको पता है। NAV, उसको बाईपैप भी कहते हैं, कोविड के दौरान सब लोगों ने उसको देखा है। पर यदि मरीज बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है और मूर्छित अवस्था में है, होश में नहीं है, अपना एयरवे प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है, तो उसको इन्वेजिव वेंटिलेटर लगता है। इन्वेजिव वेंटिलेटर का मतलब है कि एक ऐसा वेंटिलेटर जिसमें मुंह के अंदर एक ट्यूब डाली जाती है गले के रास्ते से। उस ट्यूब को कहा जाता है एंडोट्रैकियल ट्यूब। क्या कहा जाता है? एंडोट्रैकियल ट्यूब। एंडोट्रैकियल ट्यूब प्रायः पुरुषों पे 8 या 8.5 नंबर की पड़ती है और महिलाओं में 7 या 7.5 नंबर की पड़ती है। तो अब हम मोड्स की बात करते हैं। तो ये वेंटिलेटर मशीन है। तो वेंटिलेटर मशीन का क्या काम होता है? वेंटिलेटर मशीन का काम होता है कि जब हमारा मरीज सांस नहीं ले पा रहा है तो उसको मशीन लंग्स की जगह पे सांस देना शुरू कर दे। ये क्यों जरूरी है? अगर हमारा मरीज सांस नहीं लेगा तो डीसैचुरेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डीसैचुरेट का मतलब है कि उसका ऑक्सीजन का स्तर कम होने लगेगा, और जब ऑक्सीजन का स्तर कम होने लगेगा तो जो ब्लड बॉडी में जा रहा है उसमें भी ऑक्सीजन का स्तर कम हो जाएगा। जब ऑक्सीजन कम पहुंचेगी तो टिश्यू हाइपोक्सिया होने लगेगा। क्या होने लगेगा? टिश्यू हाइपोक्सिया। और जब टिश्यू हाइपोक्सिया होगा धीरे धीरे, तो जो आपकी ऑर्गन है उसकी फंक्शनल कैपेसिटी डिक्लाइन होने लगेगी। क्या होने लगेगी? ऑर्गन का भोजन क्या है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन, जब ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगी तो ऑर्गन चल नहीं पाएगी। अगर आपको 3 दिन खाना ना दें तो आप कमजोर हो जाएंगे। तो ऐसा ना हो, जब तक हम मरीज का इलाज कर रहे हैं, जब तक हम मरीज की डायग्नोसिस बना रहे हैं, जब तक हमारा मरीज ठीक हो रहा है, जब तक हम इन्फेक्शन से उसको शटल कर रहे हैं, तब तक हमको उसके सारे पैरामीटर्स मेंटेन करने हैं। इसलिए इमरजेंसी में आप वेंटिलेटर का सहायता लेते हैं, जिससे कि मरीज के ब्रेन में कोई इंजरी ना हो जाए, न्यूरॉन्स में कोई इंजरी ना हो जाए, एंड ऑर्गन्स में कोई इंजरी ना हो जाए, जब तक मरीज को आप ठीक नहीं करते। तो स्टेबलाइज करने के लिए आप मरीज को कई बार वेंटिलेटर का उपयोग करते हैं। तो वेंटिलेटर के मोड्स के बारे में अगर हम देखें, इस पे देखते हैं, तो हमने देखा मोड जैसे ही हमने दबाया कितने मोड आ गए? ACPC। ACPC का मतलब कोई बताएगा क्या है? AC का मतलब होता है असिस्टेड एंड कंट्रोल्ड वेंटिलेशन। क्या होता है? असिस्टेड एंड कंट्रोल्ड वेंटिलेशन। PC का मतलब होता है प्रेशर सपोर्ट। उसके बाद फिर हमारे PSV का मतलब होता है प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। इसमें खाली प्रेशर को सपोर्ट कर रहे होते हैं। SIMV प्रेशर सपोर्ट का मतलब होता है, SIMV का फुल फॉर्म है सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन विथ प्रेशर सपोर्ट। इसका मतलब कि हमारे मरीज में, जिसको हम वेंटिलेटर से सांस दे रहे हैं, अगर वो अपना कोई सांस